हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैंने बनाया है काले चने का सूप, जो बहुत ही हेल्दी होता है और सर्दी खांसी में भी बहुत आरामदायक होता है। और मैंने लिए हैं चने को मैंने 4 से 5 घंटे तक भिगा दिए हैं। और अब हम कुकर में डालकर गैस पे चढ़ा देंगे। 4 से 5 सीटी लगवाएंगे। और अब मैंने डाला इसमें नमक डालने से थोड़े हमारे चने हैं जो सॉफ्ट हो जाते हैं। और ये देखिए, हमने चने को उबाल लिया है, एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, अच्छे से उबल गए हैं। और अब हम चने को मिक्सी की जार में पीस लेंगे। सब चने को नहीं पीसना है, आधे चने को हम मिक्सी की जार में पीसेंगे। और अब हम तड़का तैयार करेंगे। तड़के में मैंने डाली है 1 चम्मच घी और जीरा, अदरक, और अब हम जो उबले हुए चने का पानी है वो डाल देंगे और पीसे हुए चने। और अच्छे से उबाल लेंगे। और थोड़ा पानी और ऐड करेंगे इसमें। और अब मैंने इसमें डाला है काला नमक, भुना हुआ जीरा और काली मिर्च पाउडर। और इसे अच्छे से पका लेंगे। और इस सूप को सर्दियों में ही पिया जाता है। और सर्दी जुकाम में भी बहुत राहत मिलती है इसे पीने से। हमारे यहाँ तो ठंड में बहुत पिया जाता है। और आप भी ज़रूर ट्राई करना। ये देखिए, सूप हमारा तैयार है। और अब हमने लिए कटोरी, उसमें मैंने चने, उबले हुए चने हैं लिए हैं और उसमें डाले हैं प्याज। आप चाहे तो वैसे भी पी सकते हो सूप को, पर मैंने इसमें चने डाले हैं। और नींबू का रस भी डाल सकते हो। और ये मैंने डाले हैं टोस्ट। और आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। और अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कमेंट में बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।